रामचंद्र भगवान की जय। कृष्ण कन्हैया लाल की जय। रामदेव जी महाराज की जय। अपने अपने गुरु महाराज की जय। अपने अपने माता पिता की जय। सत सनातन धर्म की जय। ओम नमः पार्वते मते हर हर महादेव हर। या देवी सर्वभूतेषु मातु वाणी रूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै नमस्तस्यै ओ नमस्तस्यै नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु तू बुद्धि रूपेण वाणी रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। गुरुर्ब्रह्मा गुरुविष्णु गुरुदेव महेश गुरुर् साक्षात् परिब्रह्म ओ तस्मै श्री गुरुवे नमः। माड़ी जगदम्बा तू जो गणी नमा जपिए तिहारो जा। हे माड़ी अखंड तारा दिवड़ा बड़े ए मातू परगट आपोया। मारी चिंता विघन विनाशनी कमलासनी सक हेमा विसरे हथि हंस वाहिनी। अरे रे मारी दुर्गा दे सुमा अरे रे रे मारी दुर्गा दे सुमा।
ભજામી વિઘ્નવાસની सहेली साधेली पंजाबा कवेली माल भरेली मानी सोल रे सजेली मानी सोल रे सजेली तू सनगारी मानी सनगारी ये चामुंडा असुरन कांदी अवतारी मानी असुरानी कांदी ए अवतारी रे मानी असुरानी कांदी अवतारी है परतापे पूरी निर्मल नुरी मणि सतव्रत सूरी मां सरसाई परतापे पूरी निर्मल नुरी मां सतव्रत सूरी सरसाई दारिद्र काल दूरी करण पूरी बल भरपूरी तू बाई भंजन दुख पूरी गंज गरूरी मरी रखान सबूरी मार ढियाली ओ कादर वाली मां देव ने दडाली जय मोगल मां मसनाली माली जय मोगल मां मसनाली माली जय मोगल मां ए मसनाली रे मणि जय मोगल मां मसनाली भगवती जोगमया जगदम्बानी स्तुति करी देवाधीश देव भगवान भोळानाथ ने सलाम करी गामમાં આજે કાર્યક્રમ સરકારી કાર્યક્રમ છે અમારે સરપંચ સાહેબ અને અમારે ભીખાભાઈના આયોજન હેઠળ આ કાર્યક્રમ થઈ રહ્યો છે એટલે
કદાચ અજાણ્યા ગ્રામજનોને ખબર નહીં હોય તેમ તક ઓચિંતાનો શેનો કાર્યક્રમ છે. શૈલ શૃંગ સંબિસાડ જટા જૂટ ચંદ્રબાલ लोचन द्रय लाल लाल चंदन की कोन बार कुम कुम सिंदूर गुलाल प्रगटी और साधे ये मुंडन की कंठ बाण में सदा हरदे गुसाल पटक चाल रुद्र बाण हर दयाल नाथे ए बम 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 डमरुवाद नाथ આજના